मजाक कर रहे, अरे मजाक कर रहे, बाइक खड़ाई थी यार, खड़ी खड़ाई है भाई। रूअफ़ज़े का गिलास का शरबत भेजते, बड़ी गर्मी हो रही है यार। छोटे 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 छोटे, गाड़ी मिसिंग कर रही है। कहाँ से आ रहे हो? लियाकताबाद से आ रहे हो? क्या मिसिंग हो रही है गाड़ी की? अच्छा छोटे, भाई की गाड़ी, बाइक चेक कर, चेक कर भाई की गाड़ी, भाई की गाड़ी चेक कर। छोटे, भाई की बाइक चेक कर, बाइक चेक करना इनकी। कौन थी? कहाँ है बाइक? अबे तो मुझे क्या पता? अबे तो छुट्टियां तुम्हें क्यों बैठा हुआ है? क्या क्या क्यों बैठा? निकलूं मैं? गाड़ी आई थी, मेरा बंदा लेके गया गाड़ी। मेरा बंदा लेके गया? मेरा बंदा लेके गया। अबे मेरा तो कोई बंदा नहीं है यहाँ पर। ये लगाई है गाड़ी। कहाँ? यार क्या हो गया? भाई की गाड़ी, बाइक चेक कर, कौन सी बाइक? चेक कर बाइक। कौन सी? कहाँ है बाइक? जान बाइक इधर ही खड़ाई थी। कहाँ है? भाई जान बाइक इधर ही खड़ाई थी। इधर ही खाई थी? हाँ इधर ही। कौन सी बाइक है? बाइक इधर खड़ी की थी ना भाई। इधर खड़ी करी थी? तो और क्या, आपने छोटे को आवाज दी है? तो छोटा तो ये रहा। तो वो कौन था? वो मुझे क्या पता कौन था? है ना, आप छोटे गाड़ी। मैं क्यों दूंगा? बात तो सुन ले, बात तो सुन ले। पापा को बुला के लाओ, बच्चों से मैं बात नहीं करता, जाओ। ये रहा ना छोटा। नहीं छोटे को आपने आवाज दी ना, छोटे को। क्या आवाज दी छोटे को? आवाज दी छोटे को, इधर ही मैं बाइक खड़ाई थी, आपने छोटे को आवाज दी। मैंने आवाज दी छोटे बाइक ठीक कर। तो ये रहा ना छोटा, आ गया? नहीं नहीं इधर बाइक खड़ी भाई, कुछ भी नहीं, मुझे अपनी बाइक चाहिए। ओ मेरे भाई, अल्लाह का भाई, बंदा, मुझे- तुम मतलब खुसरो वाला तुमने कलर कराया हुआ है। जा भाई। ओ भाई क्या बाइक चाहिए मुझे, बाइक तो सही है। बाइक चाहिए तो क्या बैटरी है क्या यहाँ पर? पटरी क्या है, बाइक चाहिए भाई। आप मजाक कर रहे हो यार। तो मजाक करूंगा मैं तेरे से? तो ये खुद ही आगे खुद ही चले गई गाड़ी, ढूंढो उसको जाके। गाड़ी चाहिए मेरे को। मैं तो, मुझे क्या पता तेरी गाड़ी कहाँ है? तो भाई मैंने यहीं पर ही लगाई है यार। तू गाड़ी पे आया, घोड़े पे आया? से आया हूँ। हाँ, यहाँ मैंने गाड़ी लगाई। कहाँ? यहाँ लगाई है? यहाँ तो क्या गाड़ी मिस्टर इंडिया जो गायब हो गई? मसला मैं आपको कुछ कह रहा हूँ, आप जाओ बुक को बुला के लाओ। बंदे आपके देख रहे थे, उसने आप छोटे को बोला बाइक ठीक कर। तो छोटा तो ये रहा ना। नहीं भाई, मुझे अपनी बाइक चाहिए, कुछ भी नहीं, मुझे अपनी अबे तो बाइक तू चाहिए। पैदल आया था अभी? नहीं नहीं बाइक पे आया था भाई। बाइक पे कहाँ से आ गया तू? भाई जान बाइक पे आया था, मुझे अपनी बाइक अबे मेरे भाई क्या हो गया? नहीं भाई मुझे अपनी बाइक चाहिए। तबीयत सेट है तेरी? नहीं नहीं भाईजान मुझे अपनी बाइक चाहिए। अबे तो चलो। बाइक चाहिए भाई। अबे कहाँ से लाके दूं? कहाँ से क्या ला के दो? हट जा यार, अभी काम का टाइम है, तू काम करने दे मेरे को। पाने रख यहाँ पे। हाँ, मेरी गाड़ी दे मेरे को। मैं कहाँ से लाके दूं तुझे तेरी पैसे भी गाड़ी? ला। मैं कहाँ से लाऊं? तो भाई मेरे को नहीं पता, मेरी गाड़ी देख रहे हैं भाई, इतने सारे बंदे आपके खड़े में भाई, पप्पू गाड़ी आई थी कोई? नहीं आई थी ना यार, नहीं आई गाड़ी, कोई आई थी गाड़ी बेटा? यार दो बंदे झूठ बोल रहे तेरी। नहीं नहीं भाईजान मुझे अपनी बाइक चाहिए। अबे तो बाइक चाहिए यार छोटे, इधर आ, कुछ नहीं चाहिए, मुझे अपनी बाइक। जनरल स्टोर पे जा, भाई को छोटी वाली बाइक लाके दे दे जा। नहीं जाए, मुझे अपनी बाइक चाहिए। थोड़े से कहीं से ना सर खोल दूं मैं। हमें क्या क्या चीज यार? है? अबे मैं तो मैकेनिक हूँ। कैसे ले ली तूने? अबे क्या कैसे ले ली? तेरे तू अभी जमा क्या कैसे दूं? हमें क्या पता तेरी गाड़ी कहाँ चलेगा कहाँ नहीं चलेगा यार। या भी दफा हो यहाँ से, चल। समझ में नहीं आ गाड़ी रही। दो मेरे। काहे के लिए दो? आपने मुझे कहा था यहाँ पर गाड़ी खड़ी कर रहा हूँ मैं। टाइम बताओ। 2 मिनट बाद नजर नहीं आना, यहाँ से दफा हो जाओ। भाई आपने कहा था गाड़ी खड़ी कर रहा हूँ। अबे हम अपनी बाइक चाहिए तो हाँ मुझे अबे तो कहाँ है मेरे? खड़ाई थी भाईजान, इधर ही खड़ाई थी। अबे जा भाई। भाईजान बाइक चाहिए। अबे जा यार। नहीं नहीं भाई मुझे अपनी बाइक चाहिए, मुझे अपनी बाइक। अबे अजीब कोई चिलगोजा लग रहा है यार। भाईजान मुझे इधर बाइक खड़ाई थी यार। खड़ी खड़ाई है बाइक चाहिए भाई मेरे को। क्या फिल्में कर रहा है यहाँ पर? फिल्में थोड़े कर रहा हूँ भाई, बाइक खड़ी की है। फिल्में अबे क्या मेरे की है? भाई, बाल तुमने सफेद कराए हुए। बाल सफेद कराए हुए, आप बात कैसे लगा रहे हो? बात भी गुस्सा। भाई तो गाड़ी क्या हो? तो मेरे को मार। गाड़ी अच्छा दो बात तो सुन ले। क्या क्या? तो मैं बना लूंगा गाड़ी आपकी। अबे अल्लाह के बंदे, इतना हाई पढ़ लो फेफड़े बाहर आ जाएंगे। अबे खड़ी खड़ाई है। बाइक चल। चाहिए भाई, बाइक चाहिए मुझे। क्या बाइक चाहिए? बाइक चाहिए मुझे, इधर खड़ाई थी। पागल वागल तो नहीं है तू? पागल तूने छोटे हाँ। को क्यों बोला कि बाइक ठीक कर? अबे तो छोटा तो वो रहा। क्या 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 मतलब है? क्या मतलब?
नहीं है। अबे ये तो नीचे रख दे, अबे ये तो नीचे रख दे। अच्छा रुक जा, बाइक दे रही है, बात तो सुन ले एक मिनट। नहीं नहीं बात अच्छा ना रुको जा, बात तो सुन, बात तो तू मजाक कर, मजाक मेरे से पूछा गाड़ी मेरे लेके गया था तू गाड़ी कौन सा तरीका यार मिसिंग। खड़ाई थी भाई। अबे भाई छोटे को बोला था इधर ही ना, खड़ा छोटा तो ये रहा। भाई मैंने बाइक मुझे कुछ भी नहीं सुनना। अबे भाई बात सुन ले, हल्का हो जा, बात सुन ले, बात सुन ले। मुझे ये कुछ भी नहीं सुनना, मुझे कुछ ये नहीं। क्या कर रहा है? मुझे गधा गाड़ी चला रहा है क्या? कुछ नहीं सुनना भाई। अबे अबे मजाक कर, मजाक कर, मजाक कर, प्रेमन मजाक कर, मजाक कर। मिसिंग के लिए लाया था तुम्हारे पास यार। तो भाई तू कहाँ लेके गया था? लेके कैसे गया गाड़ी? लेने गया था ना। दूध लेने। अबे तो भाई तू लेके कैसे गया गाड़ी? भाई मैं दूध लेने अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई मजाक कर रहे। नहीं सुनूंगा, मुझे अपनी बाइक चाहिए। अबे कहाँ से लाऊं? भाई मैंने इधर ही बाइक खड़ाई थी। कहाँ है? खड़ाई थी, खड़ाई थी। इधर ही खड़ाई थी बाइक। कहाँ है? खड़ाई थी, खड़ाई थी। बाइक मुझे अपनी बाइक चाहिए। बाइक चाहिए? मुझे अपनी बाइक ही चाहिए। अबे जा भाई, भाई मुझे अपनी बाइक चाहिए। जा चल, 5 नंबर चोरी कर ली। नहीं नहीं आपने चोरी कराई होगी। ओ बाइक जा जा, चोरी करी चल थी। चल। नहीं नहीं भाई ये अब क्या कर, देखो सामने कैमरा लगा। भाई ये क्या कैमरा लगा हुआ है? अच्छा सुनो सुनो, हार्ट फेल हो रहा है, तुम कैमरा हार्ट फेल हो रहा है, रुक जाओ। मजाक कर रहे, अरे मजाक कर रहा है, मजाक कर रहे, मजाक कर रहे। बात सुनो, बात सुनो, बात सुनो। वो देखो, वो देखो, ठीक है, वो देखो कैमरा लगा हुआ है। अगर बताते तो अंदर का जंगलीपन बाहर नहीं आता। वो देखो। अबे जा भाई चल। भाई बाइक चाहिए। अबे कहाँ से लाके दो? बाइक चाहिए। अबे कहाँ से लाके दो भाई? बाइक चाहिए। बाइक चाहिए? बाइक चाहिए इधर। नहीं बाइक चाहिए मुझे। अच्छा सुनो, मजाक कर रहा, मजाक कर रहा, मजाक कर रहा, मजाक कर रहा हूँ मैं भाई। बाइक चाहिए मुझे। अबे भाई अच्छा सुन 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 सुन, बाइक दे रहा हूँ, बाइक दे रहा हूँ, मजाक कर रहा है। बाइक आ रही है, ओए बाइक ला इसकी। अनीप ला बाइक को, वो देखो सामने कैमरा लगा, वो लगाया हुआ सामने। हाथ हिला दो भाई, बाइक चाहिए ना तेरे को? बाइक चाहिए। हाँ ये आ गई, आ गई, आ गई, ये आ गई बाइक, बाइक आ गई। अबे मजाक कर रहा है, मजाक कर रहा है। हरीश वॉइस को सब्सक्राइब करे भाई, मजाक कर, मजाक कर, मजाक कर। वो देख, देख कैमरा लगा हुआ है, कैमरा लगा हुआ है। वो देख हाथ होगी, हाथ हिला दो, बोलो करें यार। खारी बाइक को सब्सक्राइब करें। खारी बाइक को सब्सक्राइब करें। यही वाला करना जो उसने बोला।